अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं खाउसे। खाउसों के लिए हमें चाहिए, पहले सबसे हमने स्पेगेटी ली है हाफ पैकेट, और उसको हमने फुली बॉईल करके हमने डिश वो कर लिया, ड्रेन करके फिर डिश आउट कर लिया। इसके लिए हमें चाहिए हाफ चिकन ब्रेस्ट, गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून, लहसुन का पेस्ट है हमारे पास 4 से 5 से 6 जवे, सॉल्ट है हाफ से 1 टीस्पून तक, थोड़ी सी रेड चिली, बेसन है 2 टेबलस्पून, हरी चटनी जिसमें हमने हरी मिर्चें, हरा धनिया और हरा पुदीना सबको इकट्ठे ग्राइंड कर लिया और थोड़ा सा सॉल्ट भी डाल दिया, एक छोटी प्याज कटी हुई, ये गार्निशिंग के लिए हमारे पास पापड़ी है, हरा धनिया थोड़ा कटा हुआ और हरी प्याज, और इसमें 1 ग्लास हमने लिया है कोकोनट मिल्क का। अगर आपको लिक्विड ना मिले तो आप पैकेट लेके उसके 1 कप को आप पानी में घोल के 1 कप पानी में घोल के और आप बना सकते हैं इसी तरीके से। सबसे पहले पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, इसके अंदर हम डाल देंगे हरी प्याज सौते करने के लिए। ये प्याज हमारा सौते हो चुका है, इसमें मैं डाल दूंगी लहसुन, इसमें जाएगी रेड चिली, गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट। अब इसमें जाएगी चिकन, क्यूब्स में कटी हुई चिकन अब चलेगी, इसको हम फ्राई कर लेंगे थोड़ा। ये हमारी चिकन ने कलर चेंज कर लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे साथ ही वो जो हरी चटनी बनाई थी, चिकन का जब पानी भी ड्राई हो जाए और वो भुन जाए, थोड़ा ब्राउन कलर का हो जाए, तो इसमें हम आप बेसन डाल देंगे जो 2 टेबलस्पून है हमारे पास। अब ये डाल के हम थोड़ा भूनेंगे। ये हमारा बेसन भी भून चुका है। अब हम इसके अंदर कोकोनट मिल्क डाल देंगे 1 ग्लास, सॉरी। इसको मिक्स करेंगे और इसको कवर कर देंगे। तकरीबन 15 मिनट्स गुजर चुके हैं। अब हम इसको खोलेंगे और ये तकरीबन बिल्कुल तैयार है। इसकी यही कंसिस्टेंसी होगी जो आपको दिखाई दे रही है। अब हम इसको बॉइल्ड जो स्पेगेटी है उसके ऊपर फैला देंगे। ये हमने सारी सॉस इसके ऊपर फैला ली। अब हम इसकी गार्निशिंग करेंगे। सबसे पहले इस पे हरा धनिया डालेंगे, हरी प्याज, इसमें माइल्ड से मसाले होते हैं, लेकिन अगर आपको ज्यादा पसंद है तो आप इसके ऊपर चाट मसाला भी एंड पे स्प्रिंकल कर सकते हैं। अब सबसे बाद इसमें सबसे ऊपर पापड़ी जाएगी। बहुत लजीज, बहुत यूनिक सी रेसिपी खाउसों की आपके लिए तैयार है। हमारा चैनल सब्सक्राइब करिएगा, रेसिपीज फॉर ऑल। थैंक यू।